तेरी मोहब्बत का सफर वो सर्दियों की एक शाम थी जब आरव ने पहली बार मीरा को देखा। झील के किनारे खड़ी, खोई खोई सी, हवा में उसका दुपट्टा लहराता जा रहा था। कुछ तो था उसमें, एक अनकही कविता जिसे लिखा जाना बाकी था। शायरी पेश करता हूं। अर्ज किया है, मुलाकात भी इतनी हसीन हुई जैसे खुशबू हवाओं में घुल गई। आंखों से तेरी जो बात कहनी थी, वो बात तेरे बिना अधूरी रह गई। आरव एक संगीतकार था जिसे मीरा की हंसी में धुनें सुनाई देती थीं। मीरा एक शायरा थी जिसे आरव की खामोशी में गहरे अशार नजर आते थे। वे बार बार मिलते रहे, कभी तारों भरी रातों में, कभी किताबों की दुकानों में, तो कभी गर्म चाय की प्याली के साथ अनकही कहानियों में। धीरे धीरे मोहब्बत की एक नरम सी चादर उन पर बिछने लगी। हर चुप्पी में एक एहसास था, हर छूने में एक वादा। मोहब्बत की बारिश भी अजीब होती है, कभी दिल भीगता है, कभी आंखें। लेकिन मोहब्बत की राह आसान कहाँ होती है। मीरा को अपने सपनों के साथ दूसरे शहर जाना था। जाने से एक रात पहले वो फिर उसी झील के किनारे मिले। चांदनी रात में उनकी आंखों में बस एक सवाल था। क्या तुम मेरा इंतजार करोगे? मीरा ने पूछा। आरव ने हल्के से उसका हाथ थामा और मुस्कुरा दिया। मोहब्बत रखना, दूरियों से घबराना मत। वक्त का काम है बीच फासले लाना। पर जो सच में अपना हो, उसे मोहब्बत छोड़कर जाना नहीं आता। वक्त बीतता गया। मीलों की दूरियां थीं, लेकिन मोहब्बत की खुशबू अब भी वैसी ही थी। फिर एक दिन जब मीरा वापस आई तो उसने सुना वही पुरानी धुन, डिजडी आ, बहाया मेरी हक, जो उसके लिए लिखी गई थी। सामने आरव था, गिटार हाथ में, होंठों पर वही गीत, उसकी आंखों में वही पुरानी मोहब्बत, कोसाम्बाम नस्तरम पवम, जो कभी खत्म नहीं हुई। मीरा भागकर उसके पास आई, आंसुओं में मुस्कुराते हुए बस इतना ही कहा, मैं लौट आई, मोहब्बत अभी जिंदा है। वो मोहब्बत ही क्या जो रुक जाए। सच तो ये है, जो लिखी हो तकदीर में, वो मोहब्बत कभी अधूरी नहीं होती।